समीर भी आ गया है पीछे। अब जाएंगे हलवा। राम भाई सारा नहीं। वो मेरा भाई नट गिर गया था। वालनट कहीं गिर गया था तो मिस्त्री के पास जाकर नया लगवा लेंगे। तो जाते हैं, एक दोस्त आने वाला है समीर, उसके घर में जाऊंगा, फिर उसके साथ दोनों साथ में निकलेंगे। गाड़ी को बाहर निकाल लेते हैं, अपना गाड़ी है बाहर निकालते हैं। और समीर भी तैयार हो गया है, ये देखो। अब इसके बाद गेट खोल देते हैं। अरे यार सामने हो गया, थोड़ा पीछे करना पड़ेगा इसको। अब बन जाएगा निकालने के लिए। निकाल लेते हैं। अब गेट बंद कर लेते हैं। पोकू वाला भी जा लिया है भाई। चप्पल में जाने पड़ रहा है क्योंकि अपने पास शूज नहीं है। समीर भी आ गया है पीछे। अब जाएंगे हलवा। मजा रुके रहना। इसका खा खा के ही कुछ डर है। अरे वो वाइसर है उधर बस ना देख फेर जाऊँ बस है ऐसा की कैसे मशीन मशीन है जी। टॉमी जीन्स हाँ। अब भैया ऐसे सब बने बने। अभी ट्रैक्टर हार्वेस्टर चलते हैं। ट्रैक्टर होकर हार्वेस्टर सन चला थे धान मिल जाए। वीडियो पकड़ रहे देखेंगे रात को देखेंगे। मस्त निकाले खिला गिला जा नहीं गिरे। कांच नहीं है ट्रक के खुला है पूरा। हाँ कांच नहीं है सामने वाला। चटक के फुट गई सुई। पेट्रोल डलवा लिए हैं अभी। चलो बाइक पे पेट्रोल डलवा लिए 50 रुपये का। अब घर चलेंगे। अब मैं पीछे सीट में बैठा हूँ और समीर बैठा है सामने में, मतलब वो बाइक चला रहा है। पूरा हलवा बाजार है भाई, टनाटन है एकदम।
थाना कलरपुर। तालाब में फुल पानी है, आप यहाँ पे आ सकते हैं नहाने के लिए। हमारा गाड़ी का मीटर काटा खराब है, अब पूरा जीरो में है अभी तो बाइक। टॉप स्पीड ज़्यादा है 140 में। हमारा गांव का दुकान वाला बहुत फेमस है, बहुत फेमस है। महिंद्रा 475 DI, इधर भी महिंद्रा खड़ा है। जय महाकाल 575। इधर और है युवो इधर 575 DI SP प्लस। भाई वाला यहाँ पे बाजार होता है, बाजार। इधर फुल एंजॉय, बैलगाड़ी 3 खड़ा है। यहाँ पे हम लोग काम करते हैं। बहुत ही दुख दर्दनाक वाला काम करना पड़ता है इसमें। देखो बहुत गहरा करती है हम लोग। यहाँ पे माइंस होता है जो अपना KGF 3 का शूटिंग नहीं किया होगा अभी। पोस्ट मिला, पोस्ट डेंजरस मिला, सभी मेरे साथ रहेगा। ये अपना बरगद पेड़, सबसे फेमस बरगद पेड़। युवराज क्रिकेटर। हीरो। ये अपने गांव का हॉस्पिटल देख सकते हैं आप लोग। यहीं पे आना पड़ता है, कुछ भी हो जाता है तो। और ये अपना योगा घर था जिसको पोस्ट ऑफिस बना दिए हैं। तो समीर के घर में तो आज का प्लान कैंसिल हो गया। टूचन कल करेंगे समीर के ट्रैक्टर के साथ। तो कल देखिए वीडियो। अरे बस हुआ ढक्कन है बस। बड़ा यही वाला है, लग्जरी वाला है। हाँ, आज बाइक में बस इसका हेडलाइट चेंज करवा दिया और ये वाला हैंडल ग्रिप। बटन खराब हुई तो बटन की वायरिंग, बटन ये वाला जी लाइट ठीक है लेकिन बटन थोड़ा 170 चाहते हैं इस हेडलाइट के बारे में लगा वो तो सिर्फ अभी दिन में तो पता नहीं चलेगा, वो रात में पता चलेगा। जब रात में बाइक चलाएंगे तब तो इसका क्वालिटी देखेंगे कैसा आएगा। इंडिकेटर भी ख़राब हो गया है चारों, इधर का तो पूरा टूट गया है। सिब्बू टूट गया है। हाँ, तो मॉडिफाइड करवाएंगे इसको बहुत जल्द ही। जब अपना 1K सब्सक्राइबर हो जाएगा तब करवाएंगे। जल्दी से करवा दो। आप कुछ बोलना चाहेंगे सब्सक्राइबर के बारे में? जल्दी करवा दो बस काम।